में सिर्फ 2 आइटम लगेंगे। एक केले के पत्ते, पत्ते ऐसे होने चाहिए कि पेड़ पर ही सूखने चाहिए। ये नहीं कि आप गीले पत्ते लें और धूप में, ताज़े पत्ते लें और धूप में सुखा लें, उससे आपका काम नहीं चलेगा। पेड़ पर सूख जाते, जो पत्ते वेस्ट हो जाते सूख के, उनको ही लेना है और शहद लेना है। आप पहले पत्ते लीजिए और उनको गीले कपड़े से पोंछ के साफ़ कर लीजिए। साफ़ करने के बाद उनको सुखा लीजिए और उनके अंदर एक जो मोटी मोटी नस रहती है बीच में, उसको निकाल दीजिए। निकालने के बाद आप उन पत्तों को किसी स्टील के बाउल में डालिए और जला लीजिए। जब आप इसको जलाएंगे तो ये जलकर पूरी काली राख बन जाएगी। जब वो जल जाएगी तो इस तरह से वो राख हो जाएगी, काली राख बन जाएगी।